दोस्तों आप सभी ने सेंटा फ्रेश जरूर खाए होंगे, लेकिन क्या होगा अगर इन्हें सेंटा फ्रेश के ऊपर रोड रोलर चला दिया जाए? क्या सेंटा फ्रेश का चटनी बन जाएगा? दोस्तों वीडियो पूरा देखना है, बहुत मजा आने वाला है। इस एक्सपेरिमेंट को किया है क्रेजी XYZ यूट्यूब चैनल वालों ने। उन्होंने सबसे पहले ढेर सारा सेंटा क्लॉस ले आते हैं और उसको रोड के ऊपर गिरा देते हैं। अब रोड रोलर को सेंटा फ्रेश के ऊपर चलाते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ। दोस्तों रोड रोलर सेंटा फ्रेश के ऊपर चलने के बाद सेंटा फ्रेश का क्या हाल हुआ है आपको वीडियो में दिख ही रहा होगा।